दोस्तों, ये दो चोर मिलकर ये ठेला वाले की कोल्ड ड्रिंक का पेटी चुरा लिया और अगले दुकान पर बेचने चले जाते हैं। उसी टाइम पेटी फट जाती है। दुकानदार से बोलता है बोतल बेचनी है। दुकानदार बोलता है बोतल खराब हो चुका है। बोतल कहाँ से लेकर आए हो? अभी चोर बोलता है मोटरसाइकिल से लाते वक्त गिर गया है। दुकानदार बोलता है बोतल खराब हो चुकी है, आधी कीमत लूंगा। चोर बोलता है आधी कीमत ही दे दो। पैसे लेकर चले जाते हैं। तभी ठेला वाला आ जाता है। दुकानदार से बोलता है आपका बोतलें ले आया, गिनती कर ले। दुकानदार बोलता है ये तो 9 है, मैं 10 लाने को कहा था। तभी ठेला वाला बोलता है वह दो चोर हम लोग को छूना लगा दिए। दुकानदार एक प्लान बनाता है और अगले दिन दोनों चोर पकड़े जाते हैं।